No speaking, hooking, and seasoning. देखिए पूरा हैंकी गीला हो गया है। एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल मोनी सिंपल लाइफस्टाइल। मैं सबको वेलकम करती हूँ। मैं हूँ मोनी। उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत ही अच्छे हैं और मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो कुछ प्रॉब्लम की वजह से कुछ दिन चैनल पे वीडियो नहीं आया, तो चलिए आज से मतलब शुरू करते हैं वीडियो, क्योंकि बहुत दिनों से चैनल पे कोई वीडियो नहीं आ रहा था और आप लोग बहुत रिक्वेस्ट कर रहे हो नेक्स्ट पार्ट के लिए। तो मैंने लास्ट टाइम एक वीडियो अपलोड किया था, नो स्पीकिंग एंड सीजनिंग चैलेंज। तो उसमें आप लोगों ने बहुत कमेंट किया, नो स्पीकिंग, सीजनिंग एंड नोज एंड हुकिंग चैलेंज। तो ये चैलेंज आप लोगों के लिए मैं आज लाई हूँ, नो स्पीकिंग एंड सीजनिंग एंड हुकिंग चैलेंज। आप लोगों के लिए रियल नो स्पीकिंग, सीजनिंग एंड हुकिंग चैलेंज। तो वीडियो शुरू करते हैं। उससे पहले आप लोग जो चैनल पे नए हैं प्लीज़ आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक करना, पूरा देखना, वीडियो को पूरा एंड तक देखना। और कैसा लग रहा है आप लोगों का मेरा वीडियो, आप लोग कमेंट में ज़रूर बताना कि आप लोगों को मेरा वीडियो कैसा लगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का चैलेंजिंग वीडियो। और ऑलरेडी बहुत सारा अभी वीडियो आएगा, बहुत सारे चैलेंजिंग वीडियो की रिक्वेस्ट है, तो बहुत सारा वीडियो आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो, नो स्पीकिंग, सीजनिंग एंड कुकिंग चैलेंज वीडियो। तो ये है एक कागज़, उसको पहले ऐसे रोलिंग करेंगे नो स्पीकिंग के लिए। इस साइड से नो ही हो रहा है, थोड़ा सा इसको स्टिकी करना है, नहीं तो ये नहीं, अब हो जाएगा। देखिए ये है कागज़ का स्टिक। नोज से नहीं, फिंगर से नहीं करेंगे, या तो फिर नोज कट हो सकता है, इसीलिए इस कागज़ के टुकड़े से बनाएंगे। अभी चलिए इस वीडियो को कट नहीं करेंगे, पूरा कंटिन्यू करेंगे, क्योंकि ये नो स्पीकिंग एंड सीजनिंग है एंड कुकिंग। तो इस वीडियो को कट नहीं करेंगे, पूरा
कंटिन्यू करेंगे। एक हैंकी लाते हैं, थोड़ा सा कट के एक हैंकी लाने के लिए। देखिए हैंकी पूरा गीला हो गया है, इसलिए हम बोले कि आज वीडियो को कट नहीं करेंगे। थोड़ा सा पानी पी लेते हैं। आप लोगों ने बहुत रिक्वेस्ट किया था कि इसका पार्ट 2 लाने के लिए, नो स्पीकिंग सीजनिंग एंड कुकिंग चैलेंज पार्ट 2 लाने के लिए, तो ये वीडियो आज हम लाए हैं, नो स्पीकिंग सीजनिंग एंड कुकिंग चैलेंज। आप लोगों को ये वीडियो कैसे लगा आप लोग कमेंट में बताना प्लीज़। आप लोग जो चैनल पे नए आ रहे हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है उसको हम बोलेंगे प्लीज़ आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और जितने आप सपोर्ट करते हो आप लोग सबको थैंक यू सो मच। आप लोग वीडियो देखते हो, कमेंट करते हो, बहुत ही अच्छा लगता है। आप लोग पूरा वीडियो देखना, उसके बाद कमेंट करना और कमेंट में बताना आप लोगों को नेक्स्ट कौन सी वीडियो चाहिए। हाँ, लेकिन आप लोग लाइव में कोई भी कमेंट मत करना, क्योंकि लाइव में हम लाइव चैलेंज नहीं करते हैं, तो ये सिर्फ चैलेंजिंग वीडियो था। आप लोग कमेंट किए तो इसीलिए हमने बनाया आप लोगों के लिए पार्ट 2 नो स्पीकिंग सीजनिंग एंड कुकिंग चैलेंज। तो प्लीज़ आप लोग कमेंट में बताना आप लोगों को वीडियो कैसा लगा। आज के लिए इतना ही, वीडियो को अभी एंड करते हैं, मिलते हैं आप सबसे नेक्स्ट वीडियो में। बहुत सारे रिक्वेस्ट वीडियो है, वो वीडियो हम बनाएंगे। तो प्लीज़ चलिए आज के लिए इतना ही, बाय बाय एवरीवन, टेक केयर। लेकिन जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बाय बाय।